नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल रीडिंग लॉर्ड्स पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो इसमें हम बात करने वाले हैं, ये जो सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड जो है पंजाब, इसके द्वारा हाल ही में क्लर्क पद के लिए जो स्किल टेस्ट लिया जाना है, तो उसमें जो कुछ बदलाव हुआ है और उसके बाद जो लिस्ट है वो दोबारा से जारी हुई है। और इसके साथ ही जो है कई भर्तियों के यहाँ पर जो सिलेबस भी जारी हुए हैं और कुछ कॉन्ग्रेंडम भी है। तो अगर आप इन सभी की सभी नोटिस को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। इस समय हम ये जो सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड जो है पंजाब, इनकी मेन जो वेबसाइट है, हम इस पर हैं और इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप इनकी वेबसाइट पर आ सकते हैं। और जैसे ही आप इनकी वेबसाइट पर आओगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा एडवर्टाइजमेंट का। यहीं पर जो आपके ये सभी रिजल्ट जारी हुए हैं, उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं ये डेट है, हाल ही में कुछ समय पहले जारी हुआ है। सिलेबस फॉर द पोस्ट ऑफ सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, और दूसरा है यहाँ पर सिलेबस टेक्निकल ग्रेड 1, टेक्निकल ऑफिसर, टेक्निकल ग्रेड 3 के लिए। उसके बाद नेक्स्ट जो नोटिस आपका कॉन्ग्रेंडम है, यहाँ पर ये पोस्ट हॉस्टल सुपरिटेंडेंट और स्टोर कीपर के लिए। नेक्स्ट जो नोटिस है ये आपका सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए है। और इससे अगला जो नोटिस है ये रहेगा आपका एक्सटेंशन के लिए, लास्ट डेट एक्सटेंशन। और नेक्स्ट जो नोटिस है आपका ये पब्लिक नोटिस रिगार्डिंग अपडेट लिस्ट ऑफ कैंडिडेट कॉल फॉर टाइपिंग टेस्ट, जो आपके 22 तारीख से शुरू हो रहे हैं, 22/7/2022। और ये क्लर्क। और नेक्स्ट जो नोटिस है ये भी यहाँ पर जो लिस्ट है वो अपडेट हुई है। तो इसी को लेकर जो यहाँ पर ये सभी जो नोटिस जो जारी हुए हैं और अब जो इनको देख लेते हैं। तो पहले जो हम यहाँ पर ये सिलेबस जो आया है इसको देख लेते हैं। और ये आपका यहाँ पर सिलेबस है, ये देख सकते हैं आप, प्लान ऑफ रिटन एग्ज़ाम, MCQ क्वेश्चन आएंगे और नेगेटिव मार्किंग है। इसमें 2 घंटे का आपका एग्ज़ाम है। क्या कुछ एग्ज़ाम में पूछा जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस 120 क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर ए भाग में 90 हैं और बी भाग में 30 क्वेश्चन हैं। तो ये आप देख सकते हैं अपने सब्जेक्ट के अनुसार। तो ये जो आपका सिलेबस है, और साइट पर हम वापस चलते हैं। और इसी तरीके से आप यहाँ पर ये जो टेक्निकल ऑफिसर, टेक्निकल जो ग्रेड है, इनका जो सिलेबस है इसे देख सकते हैं। अब यहाँ पर जो कॉन्ग्रेंडम आया है यहाँ पर स्टोर कीपर वालों के लिए, इसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये शुद्धि पत्र जारी किया गया है और ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, इश्तिहार नंबर 6/22 है। तो इसमें जो ये कुछ बढ़ोतरी की गई है और ये डेट भी यहाँ पर इसकी बड़ी है, 21/7/2022 शाम 5 बजे तक। फीस की जो डेट है ये 23/7/2022। तो ये जो यहाँ पर इसमें अपडेट्स जो आई है, और इसी तरीके से जो है आप यहाँ पर नेक्स्ट जो कॉन्ग्रेंडम आया है इसे आप देख सकते हैं। अब बात करें यहाँ पर आपकी जो ये लिस्ट जो अपडेट हुई है क्लर्क अकाउंटेंट वाली, इसको देख लेते हैं। और ये आपकी लिस्ट है, यहाँ पर इसमें कुछ बदलाव हुआ है। ये एप्लीकेशन नंबर, रोल नंबर, कैंडिडेट नेम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर, कैटेगरी कोड, कैटेगरी है आपकी, मार्क्स है 120 में से, और ये मार्क्स है आपके 119 में से। क्या कुछ बदलाव हुआ होगा तो आप इसमें ये देख लेना। और दोबारा से जो है यहाँ पर लिस्ट ये आपकी जारी हुई है, और 18 जो पेज है इसमें ये लिस्ट जारी हुई है। तो इसमें जो आप अपना नाम ये आप दोबारा से चेक कर सकते हैं। और 22 तारीख से जो आपके जो यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट जो है ये शुरू हो रहे हैं।
तो उससे पहले जहाँ पर कुछ बदलाव हुआ है तो इस बदलाव क्या हुआ है आप इसमें ये चेक कर सकते हैं। तो ये जो आपका यहाँ पर रिजल्ट है, और अब जो यहाँ पर ये दूसरा जो आया है आपका क्लर्क IT वाला, इसमें क्या कुछ बदलाव हुआ है इसको भी देख लेते हैं। और ये आपकी दूसरी लिस्ट है, ये भी आपके 18 पेज में है। और वैसे ये भी जो है यहाँ पर स्किल टेस्ट जो आपका ये जो टाइपिंग टेस्ट जो है ये 22 तारीख से शुरू हो रहे हैं। वैसे यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर है, रोल नंबर, कैंडिडेट नेम, फादर नेम है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर है, उसके बाद कैटेगरी कोड, कैटेगरी, और ये मार्क्स है यहाँ पर 118 में से। और सबसे ऊपर जो है यहाँ पर 83 नंबर दिखाए गए हैं, और उसके बाद जो है 120 में से है। तो इसमें यह है 84.41 दिखाए गए हैं BC कैटेगरी में। तो आप जो है इसमें अपना नाम, रोल नंबर वगैरह जो है ये चेक कर सकते हैं। और 18 जो पेज है इसमें ये लिस्ट जारी हुई है। कुछ जो है यहाँ पर बदलाव इसमें बताया गया है, क्या कुछ बदलाव होगा, किसका नाम यहाँ से कट हुआ होगा, तो आप जो है यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पर लिस्ट थी। तो ये जो हाल ही में महत्वपूर्ण अपडेट जारी हुई है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले इस प्रकार की महत्वपूर्ण अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।